चलो बिल दिखाऊँ आपको, ये देखिए टोटल एक्सेसरीज वगैरह अलग से मदरबोर्ड सब मिलाकर 5 लाख रुपए का भाई ने मटेरियल खरीदा है। ये पीसी 4,20,000 रुपए के अंदर बन जाता है। 4,20,000 के अंदर ओनली सीपीयू है, बाकी उन्होंने मॉनिटर और अपना पुराना पीसी वगैरह सब कुछ अपडेट किया है। 4,20,000 के अंदर हमने यूज़ किया है इंटेल की तरफ से i9 14900K 2 TB Gen 4 SSD, 32 GB की 6000 प्रेडिएटर की रैम, ROG Z790H सीरीज का मदरबोर्ड और लियानली की तरफ से आने वाला गैलेड 360 लिक्विड कूलर, 4 TB की हार्ड ड्राइव, लियानली के विथ डिस्प्ले वाले केस फैंस, 1250 वॉट्स का पावर सप्लाई, ROG सीरीज का 4090 ग्राफिक कार्ड। इसके अलावा O11 EVO RGB केस है। ये ओवरऑल पीसी 4,20,000 के अंदर बन जाता है। नेक्स्ट रील में देखना इस पीसी का लुक्स कैसा रहेगा।